गाइस, वेलकम टू माय चैनल। तो आज बनाने जा रहे हैं स्लाइम। तो इस वीडियो को 2 लाख लाइक से ज़रूर पहुंचा देना। तो हमें चाहिए कोलगेट, कुछ च्युइंग गम्स और एक बाउल और एक ग्लू। तो सबसे पहले हम खोलेंगे च्युइंग गम्स। सबसे पहले हम कंटेनर को बाहर रख देंगे। तो मैंने सारी के सारे निकाल ली है। तो अब हम करेंगे क्या, इनको स्क्वीज़ करेंगे। तो हमने सबको स्क्वीज़ कर लिया है। अब हमें सबको एक साथ मिक्सअप करना है। ऐसे ही इसको मिक्सअप करते रहना है जब भी ढंग से हो जाए। तो इसके देखिए, अब इसको मैं प्रेस कर रही हूँ नीचे को। तो अब मैं इसमें कोलगेट डालूँगी। तो मैंने इसमें थोड़ा सा कोलगेट डाला है। मैं इसमें डालूँगी ग्लू। तो मैं इसमें हल्का सा और कोलगेट और डाल दे रही हूँ। अब इसको मैं वापस से फोल्ड कर दूँगी। इसमें से निकल रहा है तो कुछ नहीं होता, इसमें बाद में ले लेंगे इन सबको। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये धीरे धीरे बन रही है स्लाइम। तो फिर अब इसमें धीरे धीरे हम नीचे वाला मिक्स करेंगे। नहीं, थोड़ा घुमा लो भी इसको। जैसे कि आप देख सकते हैं, धीरे धीरे बन रही है स्लाइम। तो अब इसको ढंग से रोल कर लेना है हमें। आइसक्रीम जो भी बचा है उसको सारा का सारा ले लेना। ये स्टिकी स्लाइम बन चुकी है, देखिए। तो देखिए अब हमारी स्लाइम कैसे हो चुकी है। अब इसको 2 घंटे रखने हैं हमें, फिर ये मार्केट जैसी दिखने लग जाएगी। वैसे तो इसका नाम स्टिकी स्लाइम है, बट हमने सिंपल स्लाइम बनाई है ये। और साथ में इस वीडियो को 2 लाख लाइक्स तक ज़रूर पहुंचाना। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस। बाय।